मिला ना प्यार जिसे मा का उम्र पर उसको हर एक चेहरे में बस मा दिखाई देती है रब पे हम पर करम नहीं होते, मा न होती तो हम नहीं होते मा से अच्छी मेरे भगवान की सूरत ही नहीं, मा है मौजूद तो मंदिर की ज़रूरत दास्ता से बली जंजीर नहीं होती है, जिगर से बढ़के कोई पीर नहीं होती है कोई भगवान हो रह्मान या सुल्तान कोई, मा से बढ़कर कोई तस्वीर नहीं होती प्यारे दोस्तों, नमस्कार, मैं हूँ डॉक्टर सुनील जोगी मेरी कविताओं को मिले आपके बेशुमार प्यार का बहुत बहुत आभार भगवान ने जब सोचा कि वो हर घर में नहीं रह सकता तो उसने मा बनाई और अपने प्रतिंधी के रूप में हर घर में भेज दी जरा सोचें कि मा हमारे जनम के समय क्या-क्या कश्ट उठाती है अपनी जान तक दाओं पर लगाती है कैसे कैसे हमें पाल पोस कर बढ़ा करती है और हम बड़े होकर माबाप के साथ कैसा ब्योहार करते हैं उनकी सेवा करने से बच्चते हैं कई बार उन्हें ब्रधास्रम तक छोड़ाते हैं मेरा निवेदन है कि यदि आपके माता-पिता जीवित हैं तो उनकी भरपूर सेवा करें उनके आशीस लेकर घर से बाहर निकलें और अगर देह रूप में विद्यवान नहीं है तो वर्ष में एक दिन उनकी स्मृतियों को समर्पित करें उन्हें याद करके अपनी सत्धान्जली दे आपका घर हमेशा सुख समृति से भरा रहेगा और आपके बच्चों में संसकार आएंगे मैं आपको मापर एक कहानी नुमा कविता सुनाता अगर अच्छी लगे तो इसे सब को फॉर्वर्ड करें और मुझे अपनी पत्क्रिया मेरे मेल आईडी सुनील्जोगीकवी8gmail.com पर जरूर भेजें संपूर्ण मात्रशक्ति को सादर प्रणाम सहित आपका सुनील जोगी जब आप फुली तो अम्मा की गोदी का एक सहारा था उसका नन्हा सा आचल मुझे को मूमंडल से प्यारा था उसके चेरे की जलक देख चेहरा फूलों सा खिलता था उसके आचल की एक पूंद से मुझे को जीवन मिलता था हाथों से बालों को नोचा पैरों से खूब प्रहार किया फिर भी उसमा ने कुछ कारा हमको जी भर के प्यार किया मैं उसका राजा बेटा था वो आँख तकारा कहती थी मैं पनू पुढाबे में उसका बस एक सहारा कहती थी उंगली को पतर चलाया था पढ़ने विद्याले भेजा था मेरी नादानी को भी दिज अंतर में सदा सहे जा था मेरे सारे कृष्णों का वो फोरत जवाब बच जाती थी मेरी राहों के काटे चुनगों खुद गुलाब बच जाती थी मैं बड़ा हुआ तो भॉल जिसे एक भोग प्यार का ने आया जिस दिल में मागी मूरत थी वो रामकली को दे आया चादी की पती से भाप पना अपने रिस्तों में छूल गया अब करवा चौत मनाता हूं मागी ममता को भूल गया हम भूल गये उसकी ममता मेरे जीवन की थाती थी हम भूल गये अपना जीवन वो अमरित वाली चाती थी हम भूल गये वो खुद भूखी रह करके हमें खिलाती थी हम को सूखा बिस्तर दे कर खुद नीलेने सोजाती थी हम भूल गए उसने ही ओठों को भाशा सिखलाई थी मेरी नीदों के लिए रात भर उसने लोरी गाई थी हम भूल गए हर गलती पर उसने टाटा समझाया था बग जाओ पुरी नजर से खालाटी का सदा लगाया था हम पड़े हुए तो नमतावाले सारे बंधन तोड़ाए बंगले में खुत्ते पाल लिए मां को गठा समझ पुड़ाए उसके सपनों का महल किराकर कंकर कंकर बीन लिए खुदगरजी में उसके सुभाग के आभू चंतक छीन लिए हम मां को घर के मटवारे की यमिलाशा तक ले आए उसको पावन मंदिर से डाली की भाशा तक ले आए मां की ममता को देख मौत भी आगे से हट जाती है गर्मा अपमानित होती धरती की छाती पट जाती है घर को पूरा जीवन दे कर बेचारी मा क्या पाती है रूखा सूखा खा लेदी है पानी पी कर सो जाती है जो मां जैसी देवी घर के मंदिर में नहीं रख सकते हैं वो लाखों भुन्य भले कर ले इनसान नहीं बन सकते हैं मा जिसको भी जल दे दे वो पौधा संतल बन जाता है मा के चरणों को छूकर पानी गंगा जल बन जाता है मा के आँचलने युगों युगों से भगवानों को पाला है मा के चरणों में जन्नत है गिर जागर और शिवाला है मा पविरा की साखी जैसी मा दूसी की चौपाई है मीरा बाई की पदावली खुश्रों की अमर रुबाई है मा आगन की दूसी जैसी पावन परगद की छाया है मा वेतरी चाऊं की गरिमा मा महा काव्य की काया है मा मान सरो अर्म मता का मा गो मुखी उचाई है मा परिवारों का संग्नम है मा रिस्तों की गहराई है मा हरी दूब है धर्ती की मा के सरवाली क्यारी है मा की उप मा के वल्मा है मा हर घर की फुलवारी है सातों सुर नर्तन करते जब कोई मा लोरी गाती है मा किस रोटी को छूलेती है वो प्रसान बन जाती है मा रस्ती है तो धर्दी का जर्रा जर्रा मुस्काता है देखो तो दूर छितिज अंबर धर्दी को सीस जुताता है मा ना मेरे घर के देवारों में चंदासी सूरत है पर मेरे मन के मंदिर में बस केवल मा की मूरत है मा सरस्वती लच्मी दुरगा अनुसुया मरियम सीता है मा बावनता मेरा मुचरित मानस है भगवत कीता है अम्मा तेरी हर बात मुझे वर्दान से बढ़ कर लगती है मा तेरी सूरत मुझे को भगवान से मढ़कर लगती है सारे दीरत के पुन्य जहां मैं उन चरणों में लेता हूँ जिनके कोई संतान नहीं मैं उन माओं का बेटा हूँ हर गर में मां की पूजा हो ऐसा संकल बुठाता हूँ मैं दुनिया की हर मा के चरणों में ये सीश चाता हूँ